नमस्कार, मेरा नाम हकीमुद्दीन है। ग्राम पड़दा का रहने वाला हूँ। SLPS वेलनेस का मैं डायरेक्ट सेलर हूँ। मैं आपके सामने एक बहुत बढ़िया रिजल्ट दिखाना चाहता हूँ, शेयर करना चाहता हूँ। तो मैम, आपका क्या नाम? उषा शर्मा। आप कहाँ रहती हैं मैम? नल खड़ा रहती है। आपका तहसील कौन सी लगती है? तहसील नीमच और जिला? तहसील नीमच लगती है और जिला भी नीमच लगता है। तो मैम, आपको क्या प्रॉब्लम थी? आपको खांसी हो रही थी। ये कितने समय से हो रही थी खांसी? 3 महीने से हो रही थी। तो आपने कहाँ बताया था मेरे को? नीमच बताया आपने, भिलवाड़ा गई थी और वहाँ भी बताया, वहाँ से भी। फिर उसके बाद आप कहाँ गई? और उसके बाद कहीं गई थी आप? गांव में भी इलाज कराया बहुत बार और उससे भी कोई फर्क नहीं पड़ा। फिर किसी ने बताया आपके इसके बारे दवाई के बारे में। अच्छा, तो आपको ये जहाँ आपने बताया वहाँ से आपको कोई रिलीफ नहीं मिला? हाँ। तो अभी मैम, आप कौन सी दवाई ले रही हैं? आयुर्वेदिक की दवाई ले रहे हैं ना। SLPS वेलनेस का ये कफ डॉग है। और कौन सी दवा ले रही है मैम? एक SLPS वेलनेस का इम्यूनो डॉग है। तो मैम, ये 2 दवा ले रही है। ये दोनों दवाइयाँ मैम कितने टाइम से ले रही है? ये 15 दिन हो गए। जी, 15 दिन से ले रही है। 15 दिन में आपको कितना आराम है? 50% आपको 50% आराम है। इन दवाइयों से आप खुश हैं? बिल्कुल खुश हो आप? अगर जैसे हम लोग बताते हैं और जैसे हम बताते हैं, आप उतना टाइम तक ये दवाई बराबर लेंगी ना। अगर एक दिन जितने टाइम हम बताते हैं बराबर दवाई लेगी तो 100% आपकी वो बीमारी खत्म हो जाएगी। तो यार, मैं हमारे MD को मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ।